नमस्कार ओडिशा। आज 3 दिन आम ओडिशार अधिकांश जिला मानकरे झड़ वर्षा झड़ तोफान बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित ठाए ठाए कुआपथर माड़ को लेकिन वर्तमान जहाँ किसी बड़ अपडेट आसूची आपण मैंने समस्त जमी देखापी पाथे गत काली अपराह्न संध्या राति हो किंबा ता पूर्व दिन अपराह्न संध्या राति हो विभिन्न जिला मानकरे प्रचंड काल बैशाखी तांडव देखापी मिलूँ। प्रबल बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित झड़ वर्षा झड़ तोफान परिमाण अधिक रोचे। तार किछि दिन पूर्वर करंजिया हो बालीगुड़ा हो किंबा दारिंगबाड़ी हो महातांडव रची कौटी गाड़ी उड़ेला कौटी घोड़ा उड़ेला कौटी चालर छात नहीं खोलिकी फिंगिदेला कौटी आजबेस्टस 50-100 फुट पर नहीं उड़ेला कौटी कच्चा घर भांगिला कौटी माटी घर भांगिला शताधिक घर भांगिला मूल्यवान जीवन हानि है बहु जन आहत हेले एमती अवस्था देखापी पाँच। सबुठ बड़ कथा आईएमडी गत 4-5 दिन है कही आसूची आज आम ओडिशार अधिकांश जिला मानकरे काल बैशाखी तांडव खूब अधिक मात्रा बढ़ी ठीक अच्छी। गत काली भी मोर आ गोटे चैनल आदर्श न्यूज लाइव रे आपण मानक देखौतले लाइव वीडियो देखौतले केमिति आपण माने देखि परिबे जो झड़ वर्षा झड़ तोफान बिजली वज्रपात केते अधिक थिला आपण मानक देखौतले। जदि देखि पारु नथिबे प्रतिदिन लाइव वीडियो मु करूची ताहले डिस्क्रिप्शन रे लिंक अछि जाय कि देखि नेबे वीडियो सरला परे चैनल को सब्सक्राइब मध्य करि नेबे जानि रखंतु आउ एथि सब्सक्राइब करिवे लाइव व्यू आपण माने देखि परिबे काल बैशाखीर किंबा बिजली घड़घड़ी वज्रपात सहित झड़ वर्षा झड़ तोफान ठीक अच्छी। ता सहित जानिकी रखंतु कि आपण मानक जिला मानकरे आपण मानक एरिया मानकरे मध्य आगकू स्थिति कौन रहिबो देखंतु आगकू स्थिति एया रहिबो अपराह्न संध्या राति हैला मात्रे ही बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित झड़ वर्षा झड़ तोफान आसीजिवो। ता सहित प्रबल वर्षा मध्य पड़िबो किछि किछि स्थान मानकरे स्थाने स्थाने ठाए ठाए कुआपथर माड़ मध्य हबो। कुआपथर माड़ अल्प स्थान मानकरे संभावना अछि अधिक स्थान मानकरे नाही जानिकी रखंतु। किछि किछि जिला मानकरे प्रचंड काल बैशाखी तांडव देखापी मिल जमीक पवन बेग आउ 50-60 किलोमीटर बेग नुहे मझे मझे 70-80 किलोमीटर बेगर गस्टिंग विंड बा झटका पवन बेग बहु गछ भांग किसी गछ उपड़ ता सहित होर्डिंग भांग टेलीफोन खुंटी भांगिकी गड़ी पारे उपुड़ी पारे बिजुली बत्ती खुंटी उपुड़ी पारे ता सहित बहु एरिया मानक पावर कट हम मोटर चलैकी रखंतु पानी टांकी भरिकी रखंतु बहु समय धरी पावर कट हो पारे। ता सहित कच्चा घर माटी घर क्षतिग्रस्त हम पुणी आजबेस्टस घर आजबेस्टस उड़ेब चाल छपर टीण छपर टाली छपर भांग एमती परिस्थिति विभिन्न आड़े सृष्टि हे होर्डिंग भांगिकी खसब। यात्रा टेंट मानक बर्तमान जो विभिन्न जो यात्रा चलुची टेंट मालिक मानक यात्रा कमिटी मानक रिक्वेस्ट भल भाव टेंट फैंट पोतीपातिक रखु यात्रा करुँच शह हजार हजार दर्शक बसुँच भितर टेंट जदि उल्टिला ताहले महाविपद आसीपे ठीक अच्छी बड़ अनिष्ट हो पारे से निहाती ध्यान दिंतु केवल यात्रा वाला नुहे आपण मैंने जो मैंने वीडियो देखुं जदि आपंकर किसी फंक्शन थी किसी प्रोग्राम थी बाहागर हो व्रतघर हो कि अलग किसी जदि फंक्शन थी जदि टेंट फेंट लगाउछंती भल भाव पोतिके लगातु जोठी गोटे बाउंस आवश्यक से दी बाउंस पोतंतु अति स्ट्रंग रखंतु नहले पुणी एमती किसी अनिष्ट हो पारे से सतर्क सचेतन आपण मानक कराऊँगी आपण मैंने सुरक्षित रहिबे आपण मानक हाथ में ताहा अच्छी ठीक अच्छी। बहु एरिया मानक आपण देखिथिले गत किछि दिन तले कटक यात्रा टेंट भांगी ता सहित किसी पेंडेल भांगी एमती अवस्था होता तो सेपाई निहाती सचेतन रहे। जो काल बैशाखी होची प्रबल मात्रा झड़ तोफान जो होची एमती सबू भांगब उड़ेब एमती सब कर ठीक अच्छी। दुर्बल पाचेरी भांगी पारे दुर्बल पोल भासी पारे भांगी पारे ठीक अच्छी। अच्छा ता सहित अमल होता फसल धान हो कि आपणकर मांडिया हो कि आपणकर पनीपरिया हो फल फसल हो जदि भी बाहर थी सुरक्षित स्थान रखु घोड़े इटा पत्र नदी की रखु ना घर भितर आनी रखु ताहा भी बहु मात्रा नष्ट हो पारे से ध्यान देवे। बिजुली घड़घड़ी वज्रपात झड़ वर्षा झड़ तोफान समय घर बाहर को बाहर ना पदा को बाहर ना जहाद्वारा बिजुली घड़घड़ी और वज्रपात जो बहु मूल्यवान जीवन हानि होती सचेतन रहिबे। झड़ तोफान एथर 2 जनकर मूल्यवान जीवन हानि होती निहाती सचेतन रहिबे। जानिकी रखंतु जिला गुड़िक है सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर कटक खोर्धा पुरी नयागढ़ गजपति गंजाम सहित अनुगुल ढेंकानाल कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा बौद्ध बलांगीर फुलबाणी सोनपुर संबलपुर बरगढ़ देवगढ़ झारसुगुड़ा नुआपड़ा ए सबु जिला मानक कौटी अपराह्न 3टा 4टा बेले
କାଳବୈଶାଖୀ ତାଣ୍ଡବ ଆରମ୍ଭ ହେବ, କେଉଁଠି ସନ୍ଧ୍ୟା 6ଟା 7ଟା ବେଳେ ଆରମ୍ଭ ହେବ, କେଉଁଠି 9ଟା 10ଟା ବେଳେ ରାତିରେ ଆରମ୍ଭ ହେବ, କେଉଁଠି ମଧ୍ୟରାତ୍ରିରେ 12ଟା 1 2ଟା ମଧ୍ୟରେ ମଧ୍ୟ ଏମିତି କାଳବୈଶାଖୀ ତାଣ୍ଡବ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମିଳିପାରେ। ସେପାଇଁ ଆପଣମାନେ ନିହାତି ଆଲର୍ଟ ରହିବେ, ନିହାତି ସତର୍କ ସଚେତନ ରହିବେ। ଅଧିକ ସବୁଠାରୁ ବଢ଼ିଯିବ 27, 28, 29 ଏଇ 3 ଦିନ ନିହାତି ଏକ୍ସଟ୍ରା ଆଲର୍ଟ ମଧ୍ୟ ରହିବେ। ଠିକ୍ ଅଛି। ଆଉ ସବୁଠୁ ବଡ଼ କଥା କି ଯେଉଁ ପବନର ବେଗ ଟିକେ ଅଧିକ ରହିବ, ସେପାଇଁ ମଧ୍ୟ ଆପଣମାନେ ନିହାତି ଆଲର୍ଟ ରହିବେ, ନିହାତି ସତର୍କ ସଚେତନ ରହିବେ। ଆଉ କେବଳ ଏଇଆ ନୁହେଁ କି ଏତିକି ଦିନ ପରେ ଆଉ କାଳବୈଶାଖୀ ହେବ ନାହିଁ, ତାହା ନୁହେଁ। କାଳବୈଶାଖୀ ଏବେ ପୁରା ଲାଗିକି ରହିଲା ମୌସୁମୀ ଆସିବା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ଜୁନ୍ ମାସ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। ଜୁନ୍ ମାସ ପରେ କାଳବୈଶାଖୀ ତାଣ୍ଡବ ରହିବ, କିନ୍ତୁ ଟିକେ କମ୍ ରହିବ। ବର୍ଷା ଢୋଳ ଢାଳିବ, କାଳବୈଶାଖୀ ତାଣ୍ଡବ ଟିକେ କମ୍ ରହିବ, କାରଣ ମନସୁନ୍ ଆସିଯାଇଥିବ। କିନ୍ତୁ ତା ପୂର୍ବରୁ ପ୍ରି ମନସୁନ୍ ସାଇକ୍ଲୋନ୍ ସିଜନ୍ ମଧ୍ୟ ଆସୁଛି। ଖରାଦିନିଆ ବାତ୍ୟା ଋତୁ ଏପ୍ରିଲ ମେ ଜୁନ୍କୁ କୁହାଯାଏ। ତ ଖରାଦିନିଆ ବାତ୍ୟା ଋତୁ ଏଥର ଖରାଦିନିଆ ବାତ୍ୟା ଆସିବ କି ନାହିଁ, ବଙ୍ଗୋପସାଗର ସ୍ଥିତି କ'ଣ ଅଛି, ଆମ ଓଡ଼ିଶା ଉପରେ ଏଥର ବାତ୍ୟା ବିପଦ ଅଛି କି ନାହିଁ। ଖରାଦିନିଆ ବାତ୍ୟା ଯେଉଁ 19ରେ ଦେଖିଥିବେ ଆପଣମାନେ, ଫନି ହେଉ, ତାପରେ 20ରେ ଅମ୍ଫାନ ହେଉ, 21ରେ ୟସ୍ ହେଉ, 22ରେ ଜବାଦ ହେଉ, ଏମିତି ସବୁ ଆସିଥିଲା। ଏବର୍ଷ ଆସିବ କି ନାହିଁ, ଯଦି ଆସିବ ତାହେଲେ ଆମ ଓଡ଼ିଶା ଉପରେ କେତେ ବିପଦ ଅଛି, କେବେ ସୁଦ୍ଧା ବାତ୍ୟା ଖରାଦିନିଆ ବାତ୍ୟା ଆସିବାର ସମ୍ଭାବନା ମଧ୍ୟ ରହିବ, ସେ ଭିଡ଼ିଓ ମଧ୍ୟ ଅପଲୋଡ଼ କରିଦେବି। ତୁରନ୍ତ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚିଯିବ। କେମିତି? ଚ୍ୟାନେଲଟିକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ପାଖରେ ଆସୁଥିବା ଘଣ୍ଟି ଅଲ୍ କଲେ ତୁରନ୍ତ ଯାଇକି ଆପଣମାନଙ୍କ ମୋବାଇଲରେ ଯାଇକି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପହଞ୍ଚିଯିବ ସେ ଭିଡ଼ିଓ। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ବହୁ ମାତ୍ରାରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ସେୟାର କରନ୍ତୁ। କାଳବୈଶାଖୀ, ଝଡ଼ ବର୍ଷା, ଝଡ଼ ତୋଫାନ, ବିଜୁଳି ଘଡ଼ଘଡ଼ି, ବଜ୍ରପାତ ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ନିଶ୍ଚିତ ସଚେତନ କରାନ୍ତୁ। ବହୁ ଅଳିଆ ଭିଡ଼ିଓ ଆମମାନେ ଭାଇରାଲ କରୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଭଲ ଭିଡ଼ିଓ, ସମସ୍ତଙ୍କର କାମରେ ଆସିଲା ଭଳିଆ ଭିଡ଼ିଓ। ଆପଣମାନଙ୍କର ଆମମାନଙ୍କର ଗୋଟିଏ ଭିଡ଼ିଓ ସେୟାର ନିଶ୍ଚିତ କାହାରି ନା କାହାରି ଅମଳ ଥିବା ଫସଲକୁ ସୁରକ୍ଷା ଦେବାରେ ସହାୟକ ହୋଇପାରେ। ନିଶ୍ଚିତ କାହାକୁ ନା କାହାକୁ ଯେଉଁ ଆପଣଙ୍କର ବିଜୁଳି ଘଡ଼ଘଡ଼ି, ବଜ୍ରପାତ, ଝଡ଼ ବର୍ଷା, ଝଡ଼ ତୋଫାନରୁ ସୁରକ୍ଷା ଦେବା ପାଇଁ ଏକ ସହାୟକ, ଏକ ସାହାଯ୍ୟ ମଧ୍ୟ ହୋଇପାରେ, ଏକ ସାହାଯ୍ୟ ପାଇଁ ସଚେତନତା ମଧ୍ୟ ଯୋଗାଇପାରେ। ସେପାଇଁ ବହୁ ମାତ୍ରାରେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ଗ୍ରୁପ୍, ଫେସବୁକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସେୟାର କରିବା ସହିତ ସମସ୍ତେ ମନେ କରି ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରି ଦିଅନ୍ତୁ। କେହି ବି ବହୁ ମାତ୍ରାରେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଲାଇକ୍ଟି ଦେବା ପାଇଁ କୁଣ୍ଠାବୋଧ କରୁଛନ୍ତି। ନା ପଇସା ପଡ଼ୁଛି ଲାଇକ୍ କଲେ, ନା କମେଣ୍ଟ କଲେ ପଇସା ପଡ଼ୁଛି, ନା ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କଲେ ପଇସା ପଡ଼ୁଛି, ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ମାଗଣା। ଟିକେ ଭିଡ଼ିଓ ତ ଏତେ ସମୟ ଧରିକି ଦେଖିଲେ ଟିକେ ଲାଇକ୍ ଦେବା ପାଇଁ କଷ୍ଟ କରନ୍ତୁ, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଛୋଟିଆ ଲାଇକ୍ ଟିକେ ଦେଇଦିଅନ୍ତୁ। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍।